तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि एसी में प्रॉब्लम था, चल नहीं रहा था और पानी भी गिर रहा था। तो क्या प्रॉब्लम है, तो मेरी वीडियो आने वाली है जल्द से जल्द, तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये मशीन था, इसमें क्या प्रॉब्लम था, मैंने इसको अभी चालू भी कर दिया है। क्या क्या प्रॉब्लम था मैं सब मैं आपको बताने वाला हूँ। ये रहा, इसमें क्या क्या प्रॉब्लम था और ये पानी भी कहाँ गिर रहा था, इस जगह का है लोकेशन, ये रहा। और मैं इस कंपनी में हूँ, इंडस्ट्रियल कंपनी है। ये कंपनी का नाम भी मैं बताऊँगा क्या क्या है। तो जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो मिलते हैं मेरे अपकमिंग वीडियो में।